स्पीकर साहब पहली तजवीज तो सना बलोच साहब की है वो कहते हैं कि प्री बजट एक मीटिंग होनी चाहिए तजावीज लेनी चाहिए मैं उसकी भरपूर हिमायत करता हूँ और हमारी गवर्नमेंट इन शी एम साहब गए हुए हैं कल मुशतरका इजलास है तो कल शाम तक इन शशरीफ ले आएंगे या आज आ जाएंगे या कल तो हम ज़रूर बजट से पहले पेश करने से पहले मैं तक इम्तहानी कराता हूँ इनको कि इन शाम क्योंकि ये ये सब का हर एक की नुमाइंदगी है इसमें हम उसमें नहीं जाएंगे कि किसी के ऊपर बख्तर बंद चढ़ाएं या गेट तोड़े हम इनको सीने से लगा के आगे हम बढ़ेंगे आ, दूसरा पॉलिटेक्निक का, का स्कूल्स का हर यूनियन काउंसिल का कहा तो इस सिलसिले में मैं भी इसकी भरपूर हिमायत करता हूं आ, प्री बजट जो हमारी मीटिंग होगी तो उसमें यह तो पॉसिबल नहीं है कि मिसाल के तौर पर आप कि या मेरे 19 यूनियन काउंसिल है 19 बने एक एक दो दो फेस वाइज बने तो ये बहुत अच्छी तजवीज है इसको हम आगे बढ़ाएंगे तीसरा बीएचयूज का उन्होंने जिक्र किया है, मैं बदकिस्मती देखें कि कल सना साहब थोड़ी सी आपकी तवज्जो बीएचयूज की, की टोटल पिछले साढे तीन सालों में 23 बीएचयूज आए और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन इतनी खूबसूरत डिस्ट्रीब्यूशन थी कि हम उसको एप्रिशिएट करते हैं मैं किसी को मोर्द इल्जाम नहीं ठहराऊंगा 23 बीएचयूज में से 13 बीएचयू सिर्फ लसबेला में चले गए 10 बीएचयू बाकी 32 डिस्ट्रिक्ट में लसबेला में भी वहां का जो वो सरदारसाले बूतानी है उनको एक बीएचयू भी नहीं दिया गया पता नहीं किस-किस गांव में थे तो जब वो हुकूमत गिर गई तो दोबारा उसकी डिस्ट्रीब्यूशन हुई अब तीसरा एक लेटर आया पता नहीं उधर से तो हमने कल मिनिस्टर हेल्थ से हमारी मीटिंग हुई और ये हमने नए साल में डाल दिया और हम यकीन दिलाते हैं इनको कि अगले बजट में मुनसिफाना तकसीम होगी बी एच यू की जो हमारे पास अवेलेबल हैं या मरकज से हमें कोई मिलते हैं तेईस तो हमारे पास अवेलेबल हैं नए वो हम आपको यकीन दयानी करवाते हैं कि हम ये नहीं करेंगे कि ये उस तरफ बैठे हम इस तरफ बैठे इनशाला इसकी ये होगी बस हो गया मेरे ख्याल से जी आ, आ, पानी का जिक्र किया है टाइटर साहब ने पॉलिटेक्निक वाला तो मैंने सपोर्ट कर दिया आपकी तजवीज को हम प्रीवमेंट ये आ, जो उन्होंने कहा कि पानी आता था उधर से अभी देखे पता नहीं शायद हम लोगों के अमाल है या हमारे गुनाह इतने बढ़ गए कि अल्लाह ताला ने भी अपनी रहमत रोक दी बारिश बारिशें रुक गई हैं झील खुश्क पड़ी है लेकिन इसके साथ-साथ हमारी हुकूमत ने परसों तरसों वाली कैबिनेट में 171 टीवेल जो कम्युनिटी बेस पे चल रहे थे कोयटा में हमने उनको असली तौर पर वासा को ट्रांसफर करने की मंजूरी दी है विद द कंडीशन कि उसकी वर्किंग हो कि उन पे اخراجات इनको सोलर पर शिफ्ट करें लेकिन हमारी मीटिंग भी हुई वो कंसर्न जो एम पी एज हैं वहाँ ज़मीन का मसला है कि सोलर सिस्टम के लिए काफ़ी ज़मीन चाहिए और यहाँ पे तो फुट के हिसाब से ज़मीन बहरहाल हम उसका भी कोई हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं और उस पर वर्किंग में है इसी तरीके से थ्रू आउट बलोचिस्तान हम कोशिश कर रहे हैं कि जो भी कम्यूनिटी बेस हैं जैसे सन्ना साहब ने कहा हम उनको आ, टेक ओवर कर रहे हैं आपका पी एच ई डिपार्टमेंट टेक ओवर कर रहा है आ, फेस वाइज और आपको भी आपके जिले में भी हुआ है मेरे जिले में भी तमाम में हम कोशिश कर रहे हैं कि फेस वाइज उसको सोलर पे शिफ्ट करें और उसकी जिम्मेदारी हम कबूल करें दो चीजें हमे, हमें हमें गवर्नमेंट मिले हुए हैं चार पाँच छः पाँच छः महीने हुए हैं और जो भी बजट बना या जो भी सिलसिला हुआ वो पिछली इस, पहले साढ़े तीन सर मैं था उसमें जी सर मुझे चार साल हो गए लेकिन वो मैं आबादी कम और बढ़ा रहा था उस वक्त मेरी पोजीशन ये थी तो मैं हम सब साथियों को साथ लेकर चलने का हमारा डे वन से हमारे सीएम साहब का ये, ये तकरीर में भी उन्होंने कहा और हम आ, हमारे ये है कि हम सब साथियों को हर शख्स यहाँ पे बैठ के नुमाइंदगी कर रहे हैं चाहे वो अकलीत है क्रिश्चियन है हिंदू है या हमारे हल्कों <coughs> स्पेशल सीटों पे आए हुए हैं या मुंत नुमाइंदे हैं तो मैं गुजारिश करूंगा क्योंकि काफ़ी स्टडी करते हैं सना साहब हैं इसी तरीके से अख्तर साहब बैठे हुए हैं हमल बैठा हुआ है यूनस बैठा हुआ है तो हमारी जो प्री बजट होगी उसमें थोड़ी सी हमें ये सपोर्ट करेंगे कि किस किस खास करके हेल्थ और एजुकेशन बुनियादी चीज़ है और उसको हमने टॉप प्रायोरिटी पे रखना है बाकी डिपार्टमेंट फंड की जहाँ तक बात है तो सना साहब ने एन का हवाला दिया है हमारे साथ हो रही है वहाँ से जो आपने भी कहा कि वो गवर्नमेंट में हैं। महदूद वसायल है महदूद वसाइल हैं लेकिन हम इतनी यकीन दयानी कराते हैं अपनी गवर्नमेंट की तरफ से और अपने वजीर अला की तरफ से इन शाह वो नहीं होगा कि कहीं पे बारिश बरस रही है और कहीं पे खुशहाली है ये नहीं होगा इन शाह महदूद वसायल में होते हुए हर नुमाइंदे को हम कोशिश करेंगे मुतमिन मुत, करें आगा साहब ने रोडों के एक्सीडेंट की बात की है जिस जगह पे ये एक्सीडेंट हुआ है वो आपको भी पता है मुझे भी पता है हमारे सबका इलाका है नई तामीर शुदा सड़कें हैं वहां पर और जैसे आपने फरमाया स्पीकर साहब के ग्राउंड पे जमीन पे आपको नजर आएगा कि कुछ लाख से आगे निकलते हैं लेकिन उसमें थोड़ी सी रुकावट हमें पैदा हो रही है थोड़ी सी रुकावट ये पैदा हो रही है कि किसी की वो ट्यूबवेल दरम्यान में आ रही है किसी का गांव आ रहा है तो वो भी हम साथ साथ उनके साथ ये कर रहे हैं लेकिन जहाँ पे हमें मिल रहा है तो मेरा ख्याल है हंगामी बुनियादों पे हम खास करके ये कोटा यूप शारा ये आगे जाके फिर मोटरवे को लगेगी इसी तरीके से आपके इलाके में पंजाब थैंक्स बुज़दार साहब के उसने एक सड़क दिया है जो कि बिल्कुल ही हमारा इलाके का नक्शा तब्दील कर देगी उस पर बहुत तेज़ी से काम हो रहा है हम हार्डली आपके इलाके के हमारे इलाके के दुखी लोड़लाई ये सब घंटों में हम मोटरवे पर चढ़ जाएंगे और इस्लामाबाद हमारे बिल्कुल नजदीक आ जाएगा तो इसमें बुनियादी वजह जो मैं बयान करूंगा कि रोड एक्सीडेंट क्यों हो रहे हैं कि ये मोबाइल दुश्मन है एक सेकेंड के लिए आपकी तवजो गई और मोबाइल आपने कान पर लगाया और गाड़ी गई ड्राइवर हजरात तो मैं मोटरवे के जो जितना भी स्टाफ है उनसे ये गुजारिश करूंगा कि इस चीज को कंडम करें कोशिश करें सख्ती करें कि खास करके ड्राइवर हजरात मोबाइल का दौरान ड्राइविंग इस्तेमाल ना करें क्योंकि अक्सर एक्सीडेंट इस अभी पिछले दिनों मेरे इलाके में एक बुज़ुर्ग था वो आ रहा था गाड़ी में ड्राइवर ने मोबाइल निकाला कान पे उसने कहा कि भाई ये आ, गाड़ी निकले कहता है ये हमारा रूटीन है और हार्डली दो मिनट के बाद गाड़ी उड़ के गिरी और वो बंदा शहीद हो गया तो ये इसका बुनियादी जो है ना ये मोबाइल मोबाइल इस वक्त आ, है दुनिया की एक अच्छी सहूलत लेकिन एक बर्बादी की निशानी बन गई है खानदानों के लिए और ये एक्सीडेंट्स के लिए खानदानों का मैं इस, प, इस पे इधर जिक्र करना मोबाइल के के नुकसान और तो और फायदे किसी दिन ज्यादा नुकसान हो रहे हैं ठीक तो चेक। ये आ, मैं इन ये हमारी अपोजिशन नहीं है फ्रेंडली कहे या हमारे साथी कहे कुर्सियाँ भी एक रंग की है मेजें भी एक रंग की है फर्क सिर्फ ये है कि कोई लेफ्ट पे है तो कोई राइट पे है तो हमारे लेफ्ट राइट एक जिसम के बाजू है हमारे लिए कोई ना लेफ्ट है ना राइट है हम सब एक हैं थैंक यू है